एक सुबह टिया नाम की छोटी चिड़िया घोंसले से गिर गई। उसका पंख घायल था और वह उड़ नहीं पा रही थी। उसने ऊपर देखा, उसका परिवार दूर उड़ रहा था। मेरा इंतजार करो, वह रोई, पर आवाज धीमी थी। तभी मैक्स नाम के दयालु पिल्ले ने उसे ढूंढ लिया। उसने कहा, चिंता मत करो, मैं मदद करूंगा। मैक्स पत्ते लाया, घोंसला बनाया और भोजन साझा किया। धीरे धीरे वे दोस्त बन गए। दिन हफ्तों में बदल गए। एक सुबह टिया को लगा कि उसका पंख फिर से मजबूत हो गया है। वह उड़ सकती थी। वह ऊंचाई पर उड़ गई, पर पीछे मुड़कर देखना नहीं भूली। मैक्स मुस्कुरा रहा था, पंजा हिला रहा था। उसने कहा, मैं तुम्हें नहीं भूलूंगी। कभी कभी सच्ची दोस्ती हमेशा के लिए नहीं रहती, पर प्यार हमेशा रहता है।